हेलो दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल हेल्थ बरेली में स्वागत है। दोस्तों, अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेहरबानी करके हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और हमारा वीडियो लाइक करें। बेल वाले आइकन को दबाइए ताकि आपके पास हमारा नया से नया वीडियो पहुंचता रहे। दोस्तों, आज हम अपने चैनल में एक बहुत बेहतरीन वीडियो लेके आए हैं। दोस्तों, आज हम अपने वीडियो में एक प्रभावशाली औषधि लेके आए हैं। इस औषधि का नाम महात्मा खांसी विनाशक सिरप है। दोस्तों, आप हमारा शुरू से लास्ट तक पूरा वीडियो देखें ताकि आपको सारी विधि मालूम हो जाए किस तरह हमें इस सिरप को यूज़ करना है। दोस्तों, ये महात्मा खांसी विनाशक सिरप है। पूरा भगवान खांसी का दुश्मन। ये बहुत ही असरकारक खांसी का औषधि है। इस औषधि में बहुत ही असरकारक दवाइयाँ जड़ी बूटियाँ मिलाई गई हैं। ये जड़ी बूटी बहुत ही जल्दी प्रभाव दिखाती हैं और खांसी का अंत करती हैं। ये औषधि एक पूर्ण रूप से आयुर्वेदिक है जो हरिद्वार के द्वारा बाबा आश्रम से बनाई गई है। ये रजिस्टर्ड कंपनी है। ये बहुत ही असरकारक औषधि है। इस औषधि में बहुत असरकारक जड़ी बूटियाँ मिलाई गई हैं, जैसे पीपली, मुलेठी, सोंठ, काली मिर्च, पुदीना शहद, पिपरमेंट और बहुत सारी दीगर देसी जड़ी बूटियाँ मिलाई गई हैं जो बहुत ही जल्दी प्रभाव दिखाती हैं। ये खांसी का बहुत ही विनाशक दुश्मन है। इस औषधि को लेकर आप अपनी खांसी की सारी तकलीफ़ें दूर कर सकते हैं। इस औषधि से इस्तेमाल करते ही आपको जैसा आप वीडियो में देख रहे हैं, खांसी, जुखाम, नज़ला, दमा, सांस, काली खांसी, बलगम खांसी, सूखी खांसी, किसी तरह की भी खांसी हो, ये आपको इस्तेमाल करते ही सारी खांसी आपकी छूमंतर हो जाएगी। ये दवा पीते ही आपके सीने में जितना बलगम पुराना जमा होता है उसको ये पिघला के बाहर निकाल देती है। ये दवा महात्मा जी की फ़ोटो देखकर ही ख़रीदें। ये दवा बहुत ही प्रभावशाली होती है। ये बाबा आश्रम की हरिद्वार की बनाई गई है। इस औषधि से आप सभी तरह की अपनी खांसी की बीमारियां दूर कर सकते हैं। ये औषधि बाबा आश्रम हरिद्वार की बनाई हुई है। नक्कालों से सावधान रहें। महात्मा की फ़ोटो देखकर ही इस औषधि को खरीदें। इस तरह का ये महात्मा का फ़ोटो दवा पे प्रिंट किया जाता है। इस प्रिंट को देख के ही आप इस औषधि को खरीदें। इसका प्रयोग करने का तरीका ये है, बड़ों को 2 ढक्कन सुबह 2 ढक्कन शाम दवा पीना है और पानी का इस्तेमाल थोड़ी देर तक नहीं करना है। बच्चों को आधा ढक्कन सुबह शाम देनी है और पानी का इस्तेमाल नहीं करना है। दोस्तों, हमारा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें और कमेंट करें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।